So good morning, students. We were doing exercise 8.1 in our last class. So question number 6 we have done. Now we have to do question number 7. ABCDs are numbers. Show that diagonal AB bisects angle A as well as angle C, and diagonal BD bisects angle B as well as angle B. Question number 7. 1 minute, kya baat hai? Kya baat hai? Question number 7. What is given? Given is ABCD is a rhombus. So in rhombus, all the four sides are equal. Yes, ma'am. Yes, ma'am. In rhombus, ABCD is a rhombus. In the rhombus, all the four sides are equal. So we can say that ABCD is a parallelogram. So when you have to draw a figure, वैसे हम पैरेललोग्राम में जो बनाते हैं तो ऑपोजिट साइड इक्वल और सारी साइड भी इक्वल हो, बट जब रोम्बस ही है और आपने फिगर बनानी है तो इस तरह से बनानी है कि चारों साइड्स क्या हो, इक्वल. सो दिस इज अ रोम्बस ए बी सी डी. वी हैव टू शो द डायगोनल ए सी. दिस डायगोनल AC bisects angle A and angle C, or similarly BD bisects angle B as well as angle D. So AC bisects angle A, what does it mean? देखिए इधर, ये rhombus है, ठीक है? इसको 1, 2, 3, and 4. Now we need to prove angle 1 is equal to 2, 3 is equal to 4, right? यही मतलब है इसका. अब 1, 2 के equal कैसे prove करेंगे? देखो, अगर ये rhombus है तो all the four sides are equal. If all the four sides are equal, then we can say that AD is equal to BC. If AD is equal to BC, then if we take this triangle, AD के सामने कौन सा angle है? 4. सेटिंग नहीं हो रही बेटे. हाँ, एडी के सामने कौन सा एंगल है? 4. तुम्हारा कमेंट करना जरूरी है. नहीं बोले तुम तो मास में पता नहीं चलता कौन बोल रहा है कौन नहीं. और डीसी के सामने कौन सा एंगल है? हाँ ठीक है बेटा, डीसी के सामने कौन सा एंगल है? 2. तो 2 इज इक्वल टू 4, वी कैन राइट. ठीक है, ऑल्सो बेटा दिस इज द रोम्बस. Opposite sides are equal. This implies ABCD is a parallelogram. Can we see or not? Yes. तो अगर ये parallelogram है तो हम लिख सकते हैं angle 1 is equal to 4. Alternate angles 1 भी 4 के equal, 2 भी 4 के equal. तो angle 1 is equal to angle 2. This implies AC bisects angle A. AC bisects angle A. ठीक है. अब AC bisects angle C करना है. 3, 4 के equal. इसी तरह से AB is equal to BC. AB is equal to BC, yes or no? Because it is a rhombus, so angle 1 is equal to 3. Since it is a parallelogram, therefore we can say angle 1 is equal to angle 4, alternate angles. So angle 3 is equal to angle 4. Ek diagonal ka proof karenge that AC bisects angle A as well as angle C. Dusre ka similarly likh denge. Baat samajh mein aa gayi? कॉन्ग्रुएंट कैसे प्रूव करोगे? कॉन्ग्रुएंट कॉरेस्पोंडेंस हो रही है, कॉरेस्पोंडेंस हो रही है, ट्राई किया है? ए बी इज इक्वल टू दिस, दिस इज इक्वल टू दिस एंड दिस कॉमन, ऐसा ऐसा से कॉन्ग्रुएंट देखो कर सकते हो अगर कॉरेस्पोंडेंस हो रही है. ट्राई करके मुझे बताना. ठीक है, करके देख लेते हैं. ए बी सी और सी D A. A B is equal to C D,
चलो ठीक है, ऑपोजिट साइड्स ऑफ ऑपोजिट साइड्स आर इक्वल। उसके बाद एडी या बीसी इज इक्वल टू डीए, बीसी इज इक्वल टू डीए, एसी इज इक्वल, हो तो रहा है ए बी सी, बी सी इज इक्वल टू डी ए। हाँ ठीक है, डायरेक्शन देखने के, ए बी इज इक्वल टू सी डी, ए बी इज इक्वल टू सी डी, ए बी हो रहा है ठीक है, एंड ए सी इज इक्वल टू सी ए कॉमन राइट। Therefore, the triangles are congruent by SSS rule. Since the triangles are congruent, therefore we can say angle 1 is equal to angle 2 and angle 3 is equal to angle 4. B, A, C and B, C, A. हो रहा है बच्चे? Congruency से भी हो रहा, congruency से कर ले? Yes, चलो ठीक है, write down then. Ma'am. Divan. Yes, Dhiren, बोलो। Excuse me, ma'am, जो 7th question में rhombus दिया हुआ है, parallelogram में दिया हुआ है। Not audible, Dhiren. Given, A, B, C, D is a rhombus to prove AC bisects angle A and angle C. BD bisects angle B and D. Proof: in triangle ABC and triangle CDA, AB is equal to CD. BC is equal to. कहाँ थे? इतना टाइम बेटे, ये क्या बात है? BC is equal to, हंसने की बात नहीं है, वैसे कुछ आता जाता नहीं है, टाइम पास करने आ जाते हैं स्कूल में। साइड्स ऑफ rhombus आर इक्वल, दिस implies द triangles are congruent by SSS rule. This implies angle 1 is equal to 2 and angle 3 is equal to angle 4. CPCT, this implies AC bisects angle A and angle C. Similarly, BD bisects angle B and angle D. Quickly note down. लिखना है, दोनों डायगोनल है ना, तो इसके नंबर कट जाएंगे कि आपने BD को तो मेंशन ही नहीं किया। प्रूफ नहीं करना, सिमिलरली करके लिखना। डन, बी क्विक बच्चे, आप तो सजा सजा के लिख रहे हो, इसीलिए फिर मैं, हम कहते होते हैं कि रफ में लिखो, जल्दी लिखो प्लीज। हाँ तो
opposite angles, this is a parallelogram. Opposite angles of parallelogram are equal. Suppose if this is 70, this is also 70. This is 35, 35, 35, 35. It's okay. Now question number 8. ABCD is a rectangle in which diagonal AC bisects angle A as well as angle C. Now we have to draw a rectangle. ABCD is a rectangle in which diagonal AC bisects angle A and angle C. What does it mean? It means angle 1 is equal to angle 2 and angle 3 is equal to angle 4, right? We need to prove that ABCD is a square. Square rectangle may be charo angles 90, square may be each angle 90. Rectangle may opposite sides equal, square may all sides equal. So if we prove that this ABCD, अगर हम इसमें ये प्रूव, we need to prove this, it has a square ना बेटा, तो थोड़ा square बनाएंगे. उससे ये फर्क पड़ेगा बेटा, अगर हमने फिगर में बना दिया रेक्टेंगल, फिर हम उसको क्वेश्चन में प्रूव कर रहे हैं स्क्वेयर, तो फिगर हमारी रेक्टेंगल दिखा रही है, ठीक है? तो स्क्वेयर कैन बी रेक्टेंगल, यस, रेक्टेंगल कैन बी स्क्वेयर अनलेस वी प्रूव इट. अगर रेक्टेंगल स्क्वेयर है तो इसका मतलब हमें स्क्वेयर बनाना पड़ेगा, क्योंकि हम स्क्वेयर को तो रेक्टेंगल कह सकते हैं. समझ आ गई बात? ए बी सी डी. नाउ वन, दिस ए सी बाइसेक्ट्स एंगल ए, इट मींस वन इज इक्वल टू टू एंड थ्री इज इक्वल टू फोर. अब हमने ए बी इज इक्वल टू डी सी, ए बी इज इक्वल टू डी सी बाय सेकेंड लास्ट गर्ल, बाय ए बी इज इक्वल टू डी सी ऑपोजिट साइड एंगल्स, क्या बोल, ऑल द साइड, इज इट अ स्क्वेयर, इज इट अ स्क्वेयर, व्हाट इट इज, इट इज अ रेक्टेंगल. ए बी इज इक्वल टू ए डी, इज ए बी, तो बनाया स्क्वेयर है ना बेटा, अभी उसको प्रूव करना है. अगर हमने किसी क्वाड्रिलेटरल को पैरेललोग्राम प्रूव करना है, तो अगर तुम उसको पहले ही पैरेललोग्राम बना दोगी, तो ये थोड़ी बोलेंगे मैडम लग तो पैरेललोग्राम रहा है, इसलिए हमने इसको लिख दिया कि ये पैरेललोग्राम है. नो, स्क्वायर प्रूव करना है, इसलिए स्क्वायर बनाया. समझ आ गई बात? ठीक है, थोड़ा सा रेक्टेंगुलर, इस ये नहीं कोई बात है आपने, आप जो आपने कहा. वी सिट डाउन, बी अटेंटिव इन द क्लास. वी नीड टू प्रूव ए बी इज इक्वल टू ए डी, या एडजेसेंट साइड्स को इक्वल प्रूव कर देंगे तो चारों साइड्स इक्वल आ जाएंगी, हेंस ए बी सी डी विल बी अ स्क्वायर. अब कैसे करना है? अभी जरूरत नहीं है, एक मिनट, एक मिनट. कौन बोल, आप बता रहे हो? एक सेकेंड रुको, हमने प्रूव करना है 2, 4 के बराबर है, ठीक है? अगर एंगल 2 एंगल 4 के इक्वल आ जाएगा तो हम ये दोनों साइड से इक्वल लिख सकते हैं, ठीक है? नाउ एंगल 1 इज इक्वल टू एंगल 2, इट इज, व्हाई इट इज, व्हाई एंगल 1 इज इक्वल टू 2, व्हाई एंगल 1 इज इक्वल टू 2 दिव्यांशी, एंगल 1 2 के इक्वल है, क्यों है? क्योंकि एसी बाइसेक्ट कर रहा है, को इट इज गिवन एंगल ए, सिंस इट इज अ रेक्टेंगल opposite sides are equal, so can we see angle 1 is equal to angle 4? Why we can see angle 1 is equal to angle 4, Akhilesh? Vertically? Beta, jab jiska naam le, wo hi bole. If together paper deni hai, toh phir theek hai, main toh fatafat se likh dungi, mujhe kya hai? Alternate angles. So can we see angle 2 is equal to angle 4? Yes, ma'am. Angle 2 is equal to angle 4, this implies AD is equal to BC. Similarly, AB is equal to BC. Therefore, all the four sides are equal, hence it is a square. हर चीज congruent करके नहीं होती, ठीक है? हर चीज, इन्होंने बोला है कि ये bisect करता है, इसको congruent करेगा, तो हमने एक ही triangle की दोनों sides को equal prove करना है, समझ आई बात? तो एक ही triangle की जब दोनों sides को equal prove करना है, तो फिर congruency कैसे लगाएंगे?
कॉन्ग्रुएंसी में सीपीसीटी लगता है, एक ट्राइंगल की एक साइड, दूसरे ट्राइंगल की दूसरी साइड, हर चीज कॉन्ग्रुएंसी से नहीं होती, हो भी जाती है बट नॉट ऑल, तो ये कंसेप्ट लगाना पड़ेगा उसमें, ठीक है। तो सेकंड पार्ट आपके पास है डायगोनल बीडी बाइसेक्ट्स एंगल बी एज वेल एज एंगल डी। नाउ सिंस इट इज अ स्क्वायर, ठीक है, जो स्क्वायर के डायगोनल्स होते हैं वो ऑपोजिट एंगल्स को क्या करते हैं, बाइसेक्ट। दिस इज द डायरेक्ट प्रॉपर्टी, डायगोनल्स ऑफ द स्क्वायर बाइसेक्ट द ऑपोजिट एंगल्स। तो हम बीडी बनाएंगे, उसके बाद लिखेंगे बीडी इज द डायगोनल ऑफ द स्क्वायर एंड डायगोनल्स ऑफ द स्क्वायर बाइसेक्ट द ऑपोजिट एंगल्स, therefore BD bisects angle B and angle D. is it clear? yes, सबको समझ आ गई है? लिखो अब गिवन, जो समझ रहे हैं सीरियस हैं, जो रिवाइज करते हैं उनको तो समझ आएगा, जिन्होंने जाके बुक को नोटबुक को हाथ भी नहीं लगाना और वो वीक भी हैं, थोड़े एवरेज है मैथ्स में, उनको कहां से समझ आनी है एकदम से चीजें। राइट डाउन गिवन, ए बी सी डी इज अ रेक्टेंगल, A B C D is a rectangle. AC bisects angle A and angle C. AC bisects angle A and बेटा जो लिखवा रही हूँ वो लिख ले, फिगर तो बनी पड़ी है। A B C D is a rectangle. AC bisects angle A and angle C. To prove, it is written in the book, so you can note down from there. And when you will give me the notebook, don't give me the notebook when where there is where you have left the space for to prove. खाली जगह छोड़कर कॉपी नहीं दे देनी मुझे. Proof. AC bisects angle A. This implies एंगल वन इज इक्वल टू एंगल टू, इसको दे दो नंबर वन। ऑल्सो ए बी सी डी इज अ रेक्टेंगल, दिस इंप्लाइज एंगल वन इज इक्वल टू एंगल फोर, ऑल्टरनेट एंगल्स नंबर टू। From 1 and 2, angle 2 is equal to angle 4. 2 के सामने DC, 4 के सामने AD. DC is equal to AD by sides opposite to equal angles are. Sides opposite to equal angles are equal. Similarly, AB is equal to BC. This implies AB is equal to BC is equal to CD is equal to ऐसे एक स्टेप और लिख लो यहां पर, चलो ये लिखने के बजाय। Also, AB is equal to DC and AD is equal to BC opposite sides of rectangle are equal. ये mention कर दो, फिर लिखो. This implies AB is equal to BC is equal to CD is equal to DA. Therefore, A B C D is a square. Now, A B C D is a square, comma, and
बीडी इज द डायगोनल, एबीसीडी इज अ स्क्वायर एंड बीडी इज द डायगोनल एंड diagonals of square, diagonals of square bisect the opposite angles, diagonals of square bisect the opposite angles. This implies BD bisects angle D and angle D. हाँ जी बेटा, अभी आप ये लिखो, मैं कंफर्म करूंगी. आई वाज आल्सो थिंकिंग सो कि कैन वी यूज दिस डायरेक्ट प्रॉपर्टी, लेट मी डिस्कस विद द पैरेलल टीचर्स. अगर प्रूव करना होगा, अभी जो नेक्स्ट क्वेश्चन शुरू करोगे ना, नेक्स्ट थोड़ी स्पेस छोड़ के करना, ठीक है? जैसे ये तुमने ये छोड़ दो, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ से कर लो. लीव्स, जैसे हमने यहाँ डायरेक्ट प्रॉपर्टी यूज कर दी ना, डायगोनल्स ऑफ द स्क्वायर बाइसेक्ट द ऑपोजिट एंगल्स, दिस इज द प्रॉपर्टी. बट अगर बाकी टीचर से पूछना पड़ेगा, अगर उन्होंने इसको प्रूव करवाया फिर हमें करना पड़ेगा, मार्क्स ना कट जाए ना. हाँ छोड़ दो, कोई बात नहीं. कर सकते, बिल्कुल कर सकते. I hope everyone has made the figure. I'm going to rub it. Mark the angles. Hanji. कल टेस्ट है, तैयारी कर रहे हो? वेरी गुड. हांजी कुछ पढ़ाई की है? हरनूर जी आप भी बीच में ही हो, उसकी तरफ क्या देख रहा है? बड़ा स्मार्ट बनता है तू, है नहीं इतना हरनूर? नहीं इतना नहीं है बच्चे. हाँ, sometimes we have misconception that we are very smart, we are over smart, but you are not actually, not in any way. ठीक है बेटे, इसलिए ऐसे स्मार्टनेस नहीं, बी हम्बल, थोड़ा सा टिक के बैठो क्लास में और समझो कि हाँ मैम मुझे क्या, हर वक्त मजाक मजाक नहीं. उसको क्या देख रहा है? पढ़े हो तुम, पढ़ रहे हो? हाँ चलो, हर भी बात में है रेजा दिमाग. इन पैरेललोग्राम ए बी सी डी 9 क्वेश्चन. फिर तुम इधर आ गई हो, फिर बात नहीं करनी अब. In parallelogram ABCD, two points P and Q are taken on diagonal BD. We have a diagonal BD. P and Q are points taken on this diagonal such that DP is equal to BQ. ये लो. हाँ जी, हाँ फिगर दियो बच्चे, फिगर बना भी सकते हो. फिर बात कर रहे हो ना वंशिका, P and Q are the points on the diagonal. इधर दिव्यांशी, P and Q are points on the diagonal BD such that DP is equal to BQ. तो थोड़ा थोड़ा, and APCQ is a quadrilateral joint. तो फिगर बनानी भी आनी नहीं. Now write down given. देखिए लिए भी space छोड़ोगे, सारा two proof book में है, you can write it later on. Write down given. ABCD is a parallelogram.
एबीसीडी इज अ पैरेललोग्राम. हां जी, डीपी इज इक्वल टू बी क्यू गिवन है आपको, पैरेललोग्राम है एंड डीपी इज इक्वल टू बी क्यू. टू प्रूव आप खुद लिखोगे सारा बुक में से? नहीं, प्रूफ. नाउ फर्स्ट पार्ट है, बोर्ड पे देखिए प्लीज. इन ट्राइंगल एपीडी, एपीडी एंड सी क्यू बी, ये वाला. और चलो बताओ वंशिक, कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करना है? करो कॉन्ग्रुएंट प्रूफ बच्चे. डीपी इज इक्वल टू बी क्यू गिवन, यस. अरे ए क्यू तो है ही नहीं इसमें. ये सी क्यू इज इक्वल टू, नो बेटा रोम्बस है ही नहीं, ये पैरेललोग्राम है बाहर वाला, इसकी तो है ही नहीं बात कोई. प्लीज प्लीज प्लीज, सीबी इज इक्वल टू एडी एज ऑपोजिट साइड्स ऑफ पैरेललोग्राम आर इक्वल. ये साइड इसके इक्वल, ये साइड इसके इक्वल. और दिव्या सी बेटा, दिस इज अ पैरेललोग्राम एंड दिस इज अ ट्रांसवर्सल. कैन वी से एंगल वन इज इक्वल टू एंगल टू, alternate angles, therefore by side angle side the triangles are congruent. If the triangles are congruent, then ye jo side hai AP is equal to CQ by CPCT. Do parts prove ho gaye. Second part hai AP is equal to CQ. ठीक है, third part देखो. फिर हमने ये triangle लेना है AQB and this CPD. इसमें भी opposite sides equal. ये वाले triangles में opposite sides equal. Because it is a parallelogram, ये वाली साइड इसके इक्वल गिवन. और इसमें भी रीजन हो गया आप, ये हो गया, ये हो गया. ये वाला एंगल 3 इज इक्वल टू ये वाला एंगल 4, ऑल्टरनेट एंगल्स. ये देखो, ये पूरा बड़ा पैरेललोग्राम है, ये ट्रांसवर्सल है, ये है 3, ये है 4. 3-4 के इक्वल ऑल्टरनेट, सेम जैसे पहला वाला पार्ट प्रूव किया है. Alternate angles, therefore the triangles are congruent by side angle side. If the triangles are congruent, then this AQ is equal to CP by CP CP. चार alternate angle था ना बेटा. ये देखो, ये parallelogram है, ये BD transversal है. अगर बीच वाली figure नहीं बनाते, ये 1-2 के बराबर है कि नहीं, तो बीच वाली figure से confuse नहीं होना. ठीक है, अब बोल तो रही हूँ, बोलने तो. ठीक है, अब हमने we know that if in a quadrilateral the opposite sides are equal then it is a parallelogram. Yes, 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 जरूरी है. Rectangle भी parallelogram तो होता है. ठीक है, if opposite sides are equal then that figure is 100% a parallelogram. If one pair of opposite side is parallel as well as equal, then also it is a parallelogram. अगर एक quadrilateral है बच्चे, उसमें एक pair की बात करें, इसकी बात ना करें, ये parallel भी है और equal भी है, तब भी वो parallelogram. अगर opposite sides equal है, तब भी वो क्या बनता है? Parallelogram. तो अभी हमने CPCT से prove किया है, AP is equal to CQ and AQ is equal to CP. Since the opposite sides are equal, therefore APCQ is a parallelogram. Very easy question. समझ आ गई? अब लिखना शुरू करो. Two minutes are left, but I will complete this question. Quickly write down. In triangle, to prove book में से खुद लिखोगे रेजा? बाद में लिख लेना रेजा, please. In triangle. APD and triangle CQB, APD, AD is equal to CB, DP is equal to BQ, opposite sides of
parallelogram are equal. Don't talk and don't laugh. Angle 1 is equal to angle 2. Alternate angles. Therefore, triangle APD is congruent to triangle CQB by SAS rule. This implies AP is equal to CQ, CPCT. First ho gaya, second ho gaya. Now in triangle AQB, ट्राइंगल के नेम लेने की कोई टेंशन नहीं है, ऑलरेडी क्वेश्चन में गिवन है, ठीक है. ए बी इज इक्वल टू सी डी, ऑपोजिट साइड्स ऑफ पैरेललोग्राम. बी क्यू इज इक्वल टू बी पी गिवन. एंगल 3 इज इक्वल टू एंगल 4. ऑल्टरनेट एंगल्स. Therefore, triangle AQB is congruent to triangle CPD by SSS rule. This implies AQ is equal to CP by CPCT. अब उसके बाद यहां लिखूंगी fifth part. Now, AP is equal to CQ. Proved above. This implies APCQ is a parallelogram. Ajo. कोई गिरा? So tomorrow is your test. Come prepared. Find 13.6, 13.7 and 13.8. 5, 6, 7, 8 with examples. ढूंढनी पड़ेगी, ऐसे एक एक कॉपी नहीं दो. हाँ तो एक एक कॉपी अभी मत दो, मैंने कौन सा डिफॉल्टर लिस्ट कर दी. ऑल राइट.